अगर इस मंकी को टैडी मंकी नहीं मिलता तो पता नहीं क्या होता। तो देखो मसला क्या है, इस छोटे से मंकी का पंच नाम है। इसकी कहानी बड़ी इमोशनल है। जन्म के कुछ ही मिनट बाद इसकी माँ इसको भगा देती है। फिर इसको जापान के एक जू में लाया जाता है, लेकिन यहाँ पर वह घुल मिल नहीं पा रहा था, जिसकी वजह से जू वाले इसको मंकी टॉय दे देते हैं। अब उसे इस टॉय से इतना लगाव हो जाता है कि वह दिन भर इसी के साथ रहता है। इवन दूसरे मंकी जिसको टॉर्चर भी करते हैं, फिर भी यह मंकी टॉय को छोड़ता ही नहीं है। उसने इस मंकी टॉय को अपनी पूरी दुनिया मान ली है। जब खुद के ही लोगों से दुख मिलता है तो इंसान क्या चीज है, जानवर तक भी ऐसी चीज ढूंढ लेते हैं जिससे वह सब कुछ बता सके।